चल रही गुर शब्द की लड़ीवार विचार के नाल सांझ पाउण दा सुभाग समां सतगुरु पातशाह जी ने बख्शिया है। सो इस वेले की हाजरी जुगो जुग अटल धन धन साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी के पावन पवित्र चरणा चलवाइए। प्यार साहित फतेह की सांझ पाओ। कहो जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। चल रही पावन पवित्र लड़ीवार विचार दे विच कल दे रोज तक राग कानड़ा अष्टपदियां महला चौथा इस पावन पवित्र बाणी दी विचार नूं कल तक सरवण कीता है। सतगुरां दी अपार बख्शी दा सदका कल संपूर्णता हुई है। अज सतगुरु पातशाह कानड़ा शंत महला पंजवां राग कानड़ा दे विच शंत बाणी जो पंचम पातशाह शहीदां दे सरताज गुरु अर्जन देव महाराज जी द्वारा उच्चारण कीती हुई है, इस पावन पवित्र बाणी दी विचार नूं बख्शिश कर रहे ने। सो आओ गुरु सवारियो अज दी पावन पवित्र विचार आरंभ करन तो पहला मन बिरतियां नूं करो जी एकागर। देवो असीस कहो जी नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत दा भला। सतनाम वाहिगुरु साहिब जी कानड़ा शंत महला पंजवां एक ओंकार सतगुर प्रसाद से उधरे जिन राम त्याए जतन माया के काम न आए। से उधरे जिन राम त्याए जतन माया के काम न आए। राम त्याए सब फल पाए धन धन ते बड भागिया संत संग जागे नाम लागे एक स्यों लिव लागिया। तज मान मोह बेकार साधु लग तरो तिन कै पाए बिनवंत नानक सरण स्वामी बड़ भाग दर्शन पाए। तज मान मोह बेकार साधु लग तरों तिन कै पाए बिनवंत नानक सरण स्वामी बड़ भाग दर्शन पाए। सतगुरु धन धन साहिब श्री गुरु अर्जन देव महाराज पंचम पातशाह शहीदां दे सरताज अज दे जो पावन पवित्र शब्द की बख्शिश कर रहे ने, इस शब्द के पहले पदे सरवण किए आ गुरबाणी दे, क्योंकि संत बाणी विच रहाओ नहीं है। चार बंद चार पदे इस पावन पवित्र शब्द ने, जिहदे विचों पहले पदे दियां पहलियां पंक्तियां सतगुरु पातशाह बख्शिश करदे ने कि से उधरे जिन राम त्याए जतन माया के कामना आए। सतगुरु कहिंदा कि इस भवजल संसार सागर तो उही पार लंघ सके आ जिन्हां ने परमात्मा का नाम जपया, ते जिहड़े कल्ले माया के जतना च ही लगे रहे
ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਯਤਨ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਭਾਵ ਇੱਕ ਜਗਿਆਸੂ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਆਸਰਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਜੀਵਨ ਜਿਉਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਅਤੇ ਭਗਜਲ ਸੰਸਾਰ ਸਾਗਰ ਤਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਇੱਕ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਇਆ ਦਾ ਧਨ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲੈਂਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਮਾਇਆ ਰੂਪੀ ਯਤਨ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਸੌਖਿਆਂ ਕਰ ਸਕਾਂ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਤਮਾਮ ਜੀਵਨ ਇਸੇ ਹੀ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਲੰਘ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਮਾਇਆ ਇਕੱਤਰ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ। ਤਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਮਾਇਆ ਦੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਯਤਨ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨਾ ਆਏ, ਕੰਮ ਕੀ ਆਇਆ ਜਿਹਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕੀਤਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਿਆ। ਇਸ ਪਾਵਨ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਵਿਚਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਹਰ ਬੰਦ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹਰ ਪਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਰੂਪੀ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਰੂਪੀ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਦੇਈਏ, ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸਮਝਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਆਹ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲੈ। ਇਸ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਇਸ ਪਾਵਨ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਆ। ਤਾੜਨਾ ਵੀ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਕਈਆਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਝਿੜਕ ਵੀ ਹੈ ਕਈਆਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਸਾਡਾ ਮਨ ਸਮਝ ਆਵੇ, ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸਮਝਾਇਆ। ਸ਼ੰਤ ਬਾਣੀ ਦਾ ਭਾਵ ਇਹ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਸ਼ੰਤ ਭਾਵ ਛੰਦ, ਛੰਦ ਭਾਵ ਗੀਤ। ਇਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਗੀਤ ਰੂਪ ਬਾਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ੰਤ ਬਾਣੀ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉੱਥੇ ਘੋੜੀਆਂ, ਉੱਥੇ ਅਲਾਹਣੀਆਂ, ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਗੀਤ ਗਾਉਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ, ਜਿਵੇਂ ਸੁਹਾਗ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਾਣੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਸਮਾਜਿਕ ਰੀਤਾਂ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਚੇਤੇ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਜੋ ਕੁਝ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਆਦਿ ਉੱਤੇ ਸੁਹਾਗ ਘੋੜੀਆਂ ਗਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਸ਼ੰਤ ਛੰਦ ਵਗੈਰਾ। ਸੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਤੇਰੇ ਕਿਤੇ ਛੰਦ ਗਾਏ ਜਾਣਗੇ, ਕਿਤੇ ਘੋੜੀਆਂ ਗਾਈਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਕਿਤੇ ਸੁਹਾਗ ਗਾਏ ਜਾਣਗੇ, ਚੇਤੇ ਰੱਖੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤੇਰੀਆਂ ਅਲਾਹਣੀਆਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਨਫੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਉਹਦੇ ਆਸਰੇ ਦੀ ਤੈਨੂੰ ਹਰ ਸਮੇਂ ਲੋੜ ਆ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਕੰਮ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਆਸਰਾ ਲੈਣਾ ਕਰ। ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕੰਨੜਾ ਸ਼ੰਤ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਰਾਗ ਕੰਨੜਾ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ, ਸ਼ੰਤ ਭਾਵ ਛੰਦ। ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਇੱਕ ਹੈ, ਏਕਾ ਬ੍ਰਹਮ ਅਦੁੱਤੀ ਬ੍ਰਹਮ, ਜਿਹਦਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਦੂਸਰਾ ਸ਼ਰੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਓਅੰਕਾਰ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਉਹਦਾ ਹੀ ਪਸਾਰਾ ਪਸਰਿਆ ਹੋਇਆ ਆ, ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਅਤੇ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦੇ ਜੀਵ ਸਾਜੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਸੱਚੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਦੁਆਰਾ। ਗੁਰਦੇਵ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸੇ ਉਦਰੇ ਜਿਨ ਨਾਮ ਜਿਨ ਰਾਮ ਧਿਆਏ। ਸਾਧੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਨੁੱਖਾਂ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰਿਆ ਹੈ ਉਹ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਮਾਰ ਤੋਂ ਬਚ ਗਏ ਅਤੇ ਅੰਤ ਵੇਲੇ ਵੀ ਨਾਮ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥੀ ਬਣਿਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਲੋਕ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਮਾਰ ਹੇਠ ਰਵਾਂਗੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ, ਫਿਰ ਪਰਲੋਕ ਵਿੱਚ ਸੋਭਾ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੇ। ਜੇ ਇਸ ਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਮਾਰ ਤੋਂ ਬਚ ਗਏ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨ ਕੇ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਤਾਂ ਸਾਧੂ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸਿਮਰਨ, ਸੇ ਭਾਵ ਉਹ ਉਭਰੇ ਭਾਵ ਉਧਰੇ ਭਾਵ ਬਚ ਗਏ।
ਸੇ ਉਧਰੇ ਜਿਨ ਰਾਮ ਤੇ ਆਇਆ। ਕੌਣ ਬਚੇ ਕਿਹੜੇ ਤਰ ਗਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕੀਤਾ। ਜਤਨ ਮਾਇਆ ਕੇ ਕਾਮ ਨ ਆਏ, ਇੱਕ ਇਕੱਲੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਯਤਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲੱਗੇ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਕੱਲੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਯਤਨ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨਾ ਆਏ। ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਇਆ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਵੀ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਨਿਭਾ ਸਕਦੀ, ਮੋਇਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਕੀ ਨਿਭਾਉਣਾ, ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਵੀ ਸਾਰੇ ਥਾਵਾਂ ਉੱਤੇ ਧਨ ਮਾਇਆ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕੰਮ ਆ ਜਾਂਦੀ। ਮੰਨ ਲਓ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਸੋਨਾ ਰੂਪ ਮਾਇਆ ਪਈ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਸੋਨੇ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਖਾ ਕੇ ਭੁੱਖ ਮਿਟਾ ਸਕਦਾ। ਭੁੱਖ ਤਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਨੇ ਮਿਟਾਉਣੀ ਆ। ਮਨ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਸੰਤਾਪ ਹੈ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਹੀਰਿਆਂ ਦੇ ਜਵਾਹਰਾਤ ਦੇ ਢੇਰ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੋਣ, ਤਾਂ ਵੀ ਉਹ ਮਨ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨੂੰ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਮਨ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆਤਮਕ ਸੁੱਖ ਦੇ ਨਾਲ ਦੂਰ ਹੋਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਆਤਮਕ ਸੁੱਖ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦਾ ਲਾਹਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਤਰ ਗਏ, ਵਰਨਾ ਯਤਨ ਮਾਇਆ ਕੇ ਕਾਮ ਨਾ ਆਏ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਮਾਇਆਧਾਰੀ ਹੋ ਗੁਜ਼ਰੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਉੱਤੋਂ, ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਲੱਖਾਂ ਕਰੋੜ ਕੋਲ ਹੋ ਗਏ ਮਾਇਆ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲੱਖਾਂ ਕਰੋੜ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਕਰੋੜ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਲੱਖਾਂ ਕਰੋੜ। ਅਤੇ ਅਖੀਰ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਜਾਣਾ ਪਿਆ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਯਤਨਾਂ 'ਚ ਲੱਗਾ ਰਵੇਗਾ ਤਾਂ ਇਹ ਪਾਪਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਇਕੱਠੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਪਾਪਾਂ ਵਾਜੋਂ ਹੋਵੇ ਨਾ ਹੀ ਮੋਇਆ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਈ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦੂਸਰੀ ਹਕੀਕਤ ਇਹਦੀ ਇਹ ਹੈ ਅਤੇ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਕੱਲੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਯਤਨਾਂ 'ਚ ਨਾ ਲੱਗਾ ਰਹੋ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਵੀ ਕਰ, ਉਹਨੂੰ ਚੇਤੇ ਵੀ ਕਰ। ਯਤਨ ਮਾਇਆ ਕੇ ਕਾਮ ਨ ਆਏ, ਅੱਗੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਰਾਮ ਧਿਆਏ ਸਭ ਫਲ ਪਾਏ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਫਲ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲਏ। ਧਰਮ, ਅਰਥ, ਕਾਮ, ਮੋਖ, ਇਹ ਚਾਰ ਪਦਾਰਥ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਜੀਵ ਲੋੜਦਾ। ਕਾਮਨਾਵਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣ, ਮੁਕਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਧਰਮ ਦਾ ਮਾਰਗ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਕਿਸ ਅਰਥ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਉੱਤੇ ਆਇਆ, ਉਹ ਮੰਤਵ ਵੀ ਸਫਲਾ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਇਹ ਚਾਰ ਪਦਾਰਥ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿੱਤ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਨਾ ਤਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਸਿਮਰਨ 'ਚ ਲੱਗ ਜਾ, ਸਾਰੇ ਕਿਸਮ ਦੇ ਫਲ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਜੇ ਤੂੰ ਰਾਮ ਧਿਆਏ ਸਭ ਫਲ ਪਾਏ ਵਾਲੇ ਕਾਰਜ ਨੂੰ ਕਰੇਗਾ। ਗੁਰਦੇਵ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਰਾਮ ਧਿਆਏ ਸਭ ਫਲ ਪਾਏ, ਧਨ ਧਨ ਤੇ ਵੱਡ ਭਾਗੀਆ। ਜਿੱਥੇ ਤੈਨੂੰ ਸਾਰੇ ਫਲ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ ਉੱਥੇ ਤੂੰ ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਾ ਹੋ ਜਾਵੇਂਗਾ, ਧਨਤਾ ਦੇ ਯੋਗ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਧਨ ਧਨ ਕਿਹਾ ਜਾਵੇਗਾ ਤੇਰੇ ਬਾਰੇ, ਤੇਰੇ ਪਰਛਾਏ, ਜੇ ਤੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਧਨ ਧਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਭਾਵ ਧਨ ਧਨਤਾ ਦੇ ਯੋਗ, ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ। ਸੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਰਾਮ ਧਿਆਏ ਸਭ ਫਲ ਪਾਏ, ਧਨ ਧਨ ਤੇ ਵੱਡ ਭਾਗੀਆ। ਤੇ ਤੋਂ ਭਾਵ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਤੇ ਆ ਕੇ ਸਾਰੇ ਕਿਸਮ ਦੇ ਫਲ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਸਤ ਸੰਗ ਜਾਗੇ ਨਾਮ ਲਾਗੇ, ਇਹ ਕਿਸਿਓ ਲਿਵ ਲਾਗੀ ਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਤ ਸੰਗ, ਸਤਸੰਗੀਆਂ ਦੇ ਸੰਗ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਕੇ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆ, ਸਤ ਸੰਗ ਜਾਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਸਤ ਦੀ ਸੰਗਤ 'ਚ ਆ ਕੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਹੱਲਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਸੁਚੇਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਜਾਗ ਜਾਂਦੇ। ਇੱਕ ਸੁੱਤਾ ਆਇਆ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਉਹ ਲੁੱਟਿਆ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਇੱਕ ਜਾਗ ਜਾਂਦਾ, ਜਾਗ ਕੇ ਸੁਚੇਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਚੋਰੀ ਤੋਂ ਵੱਜ ਜਾਂਦਾ, ਹੋਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਉਹਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ।
सत्संगत विच आ के असी आत्मक तौर पर सुते नहीं रहिंदे, इत्थे आत्मक तौर पर जाग जाईदा आ, सुचेत हो जाईदा आ, विकार साडे ते भाव जिहड़े प्रभावी नहीं हो पाउंदे, भारू नहीं हो पाउंदे, क्योंकि जागे हाँ। जागे किवें? सत संग जागे, सत दी सत दे संग, सत्संगियां दे संग दे कारण। सत संग जागे नाम लागे, जाके की कीता? नाम वाले पासे नूं लग गए। सब तो पहला कारण तो इहो ही आ, जदों असी अमृत वेले भी उठते हैं ना, जागते हाँ, तां सब तो पहला परमात्मा का नाम साढ़े मूँह चो निकलना चाहिए। सतगुरु बख्शिश करते हैं कि जे कितें यह कार्य होने लग पवे, सत संग जागे, जिमें आप तड़के अमृत वेले उठते हाँ तो नाम दे वाले पासे लग जाइए, इस तरह साध संगत विच आके भी साडा मन जागना चाहिए, जिहड़ा जन्मां जन्मांतरां का सुत्ता होया। जे ये भी जाग जाए तो नाम वाले पासे लग जाए। सतगुरु कहिंदे आ कि सत संग जागे नाम लागे, एक सिउं लिव लागी आ, उन्हां दी फिर लिव एक परमात्मा नाल लग जाती है। लगनी तो सिमरन करद्या करद्या, जे जागे ही नहीं, सिमरन ही नहीं किया, फिर लिव जुड़न का तो सवाल ही पैदा नहीं हुंदा। लिव तो ही जुड़ेगी ना, जे असी सत्संगत आके आत्मक नींद दे जो सुते हुए हैं, उस नींद विचों, गफलत की नींद विचों, आलस की नींद विचों जे असी जाग जावांगे, फिर ही नाम जपन वाले पासे लगांगे ना। तो सतगुरु कहिंदे आ कि उन्हां दी लिव ही परमात्मा दे नाल लग गई, एक सिउं लिव लग गई आ, समझ लो कि उन्हां दी लिव एक नाल लग गई है, एक नाल जुड़ गई है उन्हां दी मिरती। अगे बख्शिश करते हैं, तज मान मोह बेकार साधु। ये परमात्मा दे साधु जन, साधना करने वाले पुरखा, अपने अंदरों कुछ चीज़ां छड, तज तो भाव हुंदा तजनियां छड़नियां। केड़ियां छड़नियां ने? तज मान, अपने अंदरों मान त्याग दे। मोह, तेरे अंदर मोह नहीं होना चाहिए। बेकार, बेकार तो भाव है बेकार जिहड़े काम क्रोध लोभ मोह अहंकार वगैरह, ते बेकार उन्हें भी कह देंगे जिहड़ियां बेकार दियां चीज़ां अंदर पईआं होईआं, किसी काम भी नहीं फिर भी पईआं होईआं, उस किस्म दियां बिरतियां नूं भी तज त्याग दे, तेरे किसी काम नहीं ने। गुरदेव बख्शिश करते हैं, तज मान मोह बेकार साधु, लग तरो तिन कै पाए, किन्ने कि जिन्हां ने वड्डे भाग कर लए, सत्संगी हो गए उन्होंने चरनी लग के तर, इंज भी कह लो कि अपने आप से टुका के असी अपने आप को भी कह सकते हैं कि अपने अंदरों माण मोह ते बेकारां नूं छड के साधना वाले पासे लग जाइए। लग तरो तिन कै पाए, परमात्मा मेरे ते कृपा कर, मैं उन्हां दे चरनी लग के तर सकां जिहड़े तुहाडे चरनी लग के तर गए, जिन्हां उत्ते तुसीं बख्शिश कर दित्ती है, मैनूं उन्हां दी सत्संगत बख्शिश कर तां जो मैं भी पार लंघ सकां। अगे बख्शिश करते हैं, बिनवंत नानक सरण स्वामी, बड़ भाग दर्शन पाए। सतगुरु बेनती नवा उपदेश बख्शिश कर रहे हैं, बिनवंत भाग हुंदा है बेनती करना, नानक बेनती करते हैं, बिनवंत नानक सरण स्वामी, जो भी स्वामी की शरण में आ गए, बड़ भाग दर्शन पाए, उन्होंने वड्डे भाग हो गए कि उन्होंने गुरु दे परमेश्वर दे रब दे दर्शन प्राप्त कर लिए। जिहड़ी गल अक्सर इतों दोहराई जाती है कि जे गुरु सतसंगत की दात बख्शिश कर रहा है, जे गुरु के दर्शन बख्शिश हो रहे हैं, तो इन्हों अपने वड्डे भाग समझा करी। तो इतने तो बेनती नुमा सतगुरु पातशाह सानू समझा कर रहे, उपदेश बख्शिश करके दस रहे हैं
बिनवंत नानक सरण स्वामी नानक जी बेनती करते हैं पंजवें रूप दे विच सरण स्वामी जिहड़े स्वामी की सरण च आ गए मालक की सरण च आ गए बड़े भाग दर्शन पाए वड्डे भाग के उन्होंने स्वामी के दर्शन पा लए साढ़े वड्डे भाग के असी उन्होंने दर्शन पा लए जिन्होंने स्वामी के दर्शन पा लए भाग तो इदा ही जागते हैं ना जे बख्शे होया के दर्शन हो आम जन जीवन के चलद आम मनुखता सानू मिलते रेंदे आ राह खेड़े जाद भी मिल पेंदे आ काम पवे तो भी मिल पेंदे आ पर परमात्मा दे प्यारियां दे दर्शन जिन्होंने परमात्मा दे दर्शन किए हुए आ उन्हां दे नाल मिलाप ते उन्हां दे दर्शन वड्डे भागां नाल ही होंदे आ वो एवें कैवें नहीं हो जाते। सो इस वास्ते सतगुरु बख्शिश करते हैं बिनवंत नानक सरण स्वामी बड़ भाग दर्शन पाए वड़े भाग कि उन्होंने परमात्मा तुहाडे दर्शन पा लै ते असी उन्होंने दर्शन पा लै। अगले बंद विच बख्शिश करते हैं मिल साधु नित भजै नारायण ये परमात्मा दे प्यारे हो आओ साधु जनां दे नाल मिलके सत्संगियां दे नाल मिलके परमात्मा दा नाम भजिए भजै भजै तो भाव भजिए नारायण नारायण तो भाव परमात्मा अकाल पुरख वाहिगुरु मिल साधु नित भज है नारायण आओ सत्संग दे नाल सत्संगियां दे नाल साधु जनां दे नाल मिल के परमात्मा का भजन करिए परमात्मा का सिमरन करिए। मिल साधु नित भज है नारायण रसक रसक स्वामी गुण गायन आओ रस लै लै के प्रेम दे नाल स्वाद लै लै के स्वामी दे गीतां नूं गाउणा करिए। गाउणा कई प्रकार दा हुंदा एक हुंदा आ कि फर्जिया पूरा करन वास्ते गाउणा एक हुंदा आ मनो दा जस गाउणा परमात्मा दा अकाल पुरख वाहिगुरू दा जिहड़ा फर्जी तौर ते गाउणा आ ना वह ना तो आनंद दे सकता आ ना रस दे सकता आ ना ही उहदा कोई गाउण दा बहुता वड्डा महत्व हुंदा। पर जे कोई स्वाद लै लै के रस लै लै के गावे तो उहदा आनंद भी अंदर पैदा हुंदा प्रगट हुंदा ते उहदे गाउण दा महत्व भी बहुत वड्डा फायदा कह लो फायदा भी बड़ा ज़्यादा। सो गुरदेव बख्शिश करते हैं कि रसक रसक स्वामी गुण गायन आओ रस लै लै के स्वाद लै लै के परमात्मा के गीतों गाइए आनंद दे नाल प्यार दे नाल बख्शिश करते हैं गुण गाए जीव है हर अम्यो पीवह जिहड़े गुण गा गा के जिउंदे आ ना परमात्मा के गुण गा गा के वह अपने जीवन के अमृत रस पीते आ जिहड़े अमृत रस नूं सुर नर मुन जन अमृत खोजदे सो अमृत गुर ते पाया जिहड़े अमृत नूं देवते आदिक भी खोजदे फिरदे ने वो अमृत तो गुरु तो प्राप्त कर लेंदे आ परमात्मा दे गुणा नूं गा गा के जिहड़े गुण गा गा के जिउंदे आ जिन्हां दे जीवन का आधार आसरा परमात्मा दे गुण गाउणा है। सतगुरु बख्शिश करदे ने गुण गाए जीव है हर अम्यो पीव है जन्म मरना भग ए उन्हां दा जन्म ते मरण दौड़ जांदा भज जांदा ना वो जूना विच आउंदे ने ना उन्होंने वार बार मरना पैंदा कीता की ये जन्म ते मरण कटण वास्ते गुण गाउंदिया होया जीवन बसर कीता परमात्मा दे गीत गाउंदिया जिंदगी तो बतीत हो ही जानी है भावें कोई गाउंदा है जां नहीं गाउंदा जे नहीं गाउंदा तो जन्म मरण का गेड़ बनिया रहिंदा है जे गा लैंदा आ प्यार दे नाल जिवें गाउण वास्ते सतगुरु कह रहे आ स्वाद लै लै के रस लै लै के ता उदा जन्म मरण दौड़ ही जाता भाव के दूर हो जाता ना जमदा ना मरदा।
गुण गाए जीवै हर अम्यो पीवै जन्म मरना भागए सतसंग पाइय हर ध्याई बहुड़ दुख न लागे। जे असी सतसंगत नूं प्राप्त करके सतसंग पाइए जे असी सत दा संग सतसंगत नूं पा लईए प्राप्त कर लईए हर ध्याई प्राप्त करके की करिए हरी नूं ध्याईए परमात्मा दा सिमरन करिए। सतगुरु कहिंदा बहुड़ दुख ना लागे फिर सानूं मुड़ मुड़ के दुख नहीं लगता मुड़ मुड़ के दुखी नहीं होवांगे ना जन्म मरण का दुख लगेगा तो बाकी के दुख भी तो फिर जन्म मरण तो ये गेड़ में ही आते हैं ना। जो जन्म होया दुखों की शुरुआत तो उदों ही होंदी है जे जन्म ही नहीं तो दुख दुख कितों होने भाई दुख उदों ही जो जन्म होया हर जन्म के अपने अपने दुख ने उस तो बाद जन्म ते मरण नूं भी सब तो वड्डा दुख आख्या सतगुरु पातशाह ने अपनी पावन बाणी दे विच। सो गुरदेव बख्शिश करते हैं कि जिहड़े परमात्मा की सतसंगत नूं पा लैंदे आ सतसंग पाईऐ हर ध्याईऐ बहुत दुख ना लागे उन्हां नूं मुड़ मुड़ के दुख नहीं लगता वह बार बार दुखी नहीं होंदे। ये सतगुरु बख्शिश करते हैं कर दया दाते पुरख बिधाते संत सेव कमायण कर दया दाते ही दाता देने वाले परमात्मा साढ़े ते दया कर साढ़े ते तरस कर पुरख बिधाते पुरख तो भाव है कि सारिया तो उत्तम सारिया तो वड्डा सारिया का मालक। गुरदेव बख्शिश करते ने कर दया दाते पुरख विधाते संत सेवक मायण तुहाडे प्यारे तुहाडे संत जनां दी सेवा कर सकन जां इंज कह लो कि संत जन तुहाडा सिमरन कर सकन ये दया करो ये मेहर करो साडे उत्ते बख्शिश करो। कर दया दाते पुरख विधाते संत सेवक मायण बिनवंत नानक जन धूर वंश फिर बेनती नुमा सतगुरु बख्शिश करते नानक जी बेनती करते हैं जन धूर वंश है वंश तो भाव हुंदा मंगना तुहाडा जन तुहाडे कोलों तुहाडे चरणों की धूड़ मंगदा बिनवंत नानक भाव नानक जी बिने करते ने बेनती करते ने बिनवंत नानक जन धूर वंश है हर दर्स सहज समायण कृपा करो हरी दे दर्शन सानू प्राप्त हो जान ते तुहाडे प्यारे जिहड़े आ उह सहज विच समाजन भाव आत अंतर आत्मिटिक जान आत्मक अडोलता प्राप्त हो जाए मन डोलन तो रह जाए असी साढ़े ते दया करो ये साड़ी बेनती है बिने है। अगले बंद में सतगुरु बख्शिश करते ने सगले जंत भजो गोपाल नाम जपना सारिया वास्ते जरूरी है ये नहीं है कि नेत्रियों कले गुरद्वारा साहब के भाई ने करना ग्रंथी सिंह ने जां साडे बंदे का नाम संतामा पुरशां ने जपना। सतगुरु कहिंदे आ कारज साढ़े सारिया का करन वाला जितने भी जंत ने वो परमात्मा का सिमरन करो ये सतगुरु उपदेश कर रहे हैं। सगले जंत भजो गोपाल है जितने भी जंत हो गोपाल तो भाव है गो तो भाव धरती के पाल है तो भाव पालनहार जिहड़ा धरती नूं धरती के जीवां नूं पालनहार परमात्मा है सगले जंत उहदा नाम जपो उहदा सिमरन करो ये किसी एक बंदे वास्ते जां एक फिरके वास्ते जां किसी खास वास्ते नहीं है कि उहने ही नाम जपना हर जीव मात्र नूं नाम जपन की प्रेरणा सतगुरु दिंदे आ जिहदे विच असीं सारे आ जांदे आ। सो गुरदेव बख्शिश करते ने कि सगले जंत भजो गोपाल जप तप संजम पूरन कल कहिंदे ने इस विश्वास नाल नाम जपो
कि जिहड़ा भी तुसी मन दे तल ते जप करोगे, जिहड़ा भी तुसी तन दे तल ते तप करोगे, क्योंकि जप मन नाल हुंदा ते तप शरीर नाल हुंदा, जप तप। ते जिहड़े तुसी संजम रखदे हो इस किस्म दा कार्ज करन दे नाल, परमात्मा दा सिमरन करन दे नाल, तुहाडी इह कीती होई मेहनत थां पवेगी, व्यर्थ नहीं जावेगी। तुसी जपो तां सही। सतगुरु कहिंदे आ कि सगले जंत भजो गोपालै, जप तप संजम पूरन घालै। जिहड़ी तुहाडे जप तप रूपी संजम रखन रूपी घाल है ना, कमाई है, मेहनत है, मशक्कत है, वह पूरन होवेगी, भाव लेखे विच पवेगी, बिरथा नहीं जावेगी। तुहाडा एक बार क्या होया, वाहिगुरु भी लेखे विच पवेगा। तुसी जपो, जपना जरूरी है, हर एक वास्ते जपना जरूरी है। कोई ये नहीं कह सकता कि नाम तो असी साढ़े वास्ते थोड़ी है प्रेरणा, ना ही साडा काम है। ये तो उन्हां लोगों का काम है जिन्हां नूं असी मिथिया होया आ कि आ पाठी सिंह है, ग्रंथी सिंह है, आ कीर्तनिया सिंह है, कथावाचक है, ये उन्हां वास्ते, साढ़े वास्ते थोड़ी है। फिर अपने मंडे का प्रशादा भी उन्होंने छका दिया करो। वो मन लो पिंड दे विच तीन गुरद्वारा जां चार गुरद्वारा साहब ने, ते असीं आखीए कि इह तीन चार गुरद्वारा साहब दे ग्रंथी सिंह ही साडे वंडे दा नाम जपणगे, साडा नहीं कोई काम नाम जपण दा, ते इह थोड़ी गल बनदी कि सारे नगर दा प्रशादा पाणी चार ग्रंथी सिंह जां पंज ग्रंथी सिंह छक सकदे आ। भोजन साढ़े तन की खुराक है, भजन साढ़े मन की खुराक है। जे असीं समझते हाँ कि तन की खुराक खानी साढ़े वास्ते जरूरी है, तो हर एक इंसान अपने सिर ही खा सकता, तो सिमरन भजन भी जो मन की खुराक है ये भी साढ़े सारे वास्ते है। हाँ, प्रेरक ने ये गुरु के प्यारे रब के प्यारे जिहड़े इस कार्ज विच लगे हुए आ, सानूं प्रेरणा देने वास्ते दो वक्त दीआं ड्यूटियां निभाउंदे आ, नगरां दी सुख मंगदे, इन्हां दीआं ड्यूटियां लगियां होईआं ने। पर यह प्रेरणा इसे वास्ते हुंदी है कि असीं सारे परमात्मा का सिमरन कर लग पईए, सारे उन्हूं चेते करिए। तो सतगुरु कहिंदे आ कि इस विश्वास नाल चेते करो कि तुहाडा जप कीता होया, तुहाडा तप कीता होया, तुहाडे संजम रखे हुए, यह जितनी तुसीं मशक्कत करोगे, मेहनत करोगे, ये काल तुहाडी थाएं पवेगी, लेखे विच लगेगी। गुरदेव बख्शिश करते हैं, जप तप संजम पूरन कल नित भजो स्वामी अंतर जामी, सफल जन्म सवाया नित भजो स्वामी। यानी सतगुरु पातशाह जी कहा कि कम पैन ते सिम भजो, कम पैन ते तुसी सिमर लो, बाकी दा कम जिहड़े मिथे होए ने उन्हां नूं दे छड्डो, क्योंकि प्रेरणा सानू सारयां नूं आ। ते जिवें इक मिथ्या होया जिम्मेवार गुरमुख कार्ज करदा, इदां सतगुरू कहिंदे तूं वी कर नित, तेरा भी फर्ज है। धर्म अस्थाना विचों उठन वाली जिहड़ी अमृत वेले की आवाज़ है, वह तैनू जगाउण वास्ते है। इस वास्ते तू भी जाग ते परमात्मा सिमरन कर, जे तू कर लवेगा। सतगुरु बख्शिश करते हैं कि नित भजो स्वामी अंतर जामी, वो स्वामी जिहड़ा अंतर जामी है, अंदर दियां जानण वाला है। कई मेरे वर्गे उठते ही लेट आ, तो जे कोई घर आ जाए तो कहिंदे आ नितनेम करके सौ गए, एडा वड्डा झूठ। उठ पईदा अमृत वेले, फिर सौ जाईदा। छरेआम चिट्टे दिन झूठ मार, ता जो अगला आखे ना कि अमृतारी हो गया, अजे तक सुत्ता अठ नौ बज गया। घट्टो घट्ट किसी के घर जाए ना बंदा तो नौ बजे जाता, चल उठ अठ पऊगा, चाह पानी पी लिया अगला, फिर ही जाने किसी के घर। तो जे कोई उदों भी सुता हो फिर कह देना नहीं उठ पईदा, एक बार उठ पईदा फिर सौ जाईदा। असी इंसान इंसानों भुलेखा पा सकते हाँ,
पर जिहदी जात विच जागना आ जिहदी जात च जुड़ना उह तां अंतरजामी है। हुण ते पता आ कि तूं किन्ना क सिमरन करदा किन्ना कुनूं चेते करदा। सो सतगुरु बख्शिश करते ने नित भजो स्वामी अंतर जामी। जे तू ये काम कर लवेगा ना सफल जन्म सवाया, किंद ने सफल हो जाएगा जन्म सवाया तो भाव सारिया का जेड़े भी ये यतन करे सारिया का ही जन्म सफल हो जाएगा। जेड़े भी इस आर्च लगन गए उन्होंने यदा फल प्राप्त होना ही होना। सतगुरु ये नहीं कहें कि पता नहीं होगा कि नहीं होगा। सतगुरु कहते कि सारे का ही सफल हो जाएगा। सफल जन्म सबाया जिन्हें भी आखे लग के चल पैणगे। फिर अगे बख्शिश कर देने गोबिंद गाई है नित त्याई है परवान सोई आया। कहते ने जे गोबिंद नूं गाईए नित उहदा ध्यान धरीए तां सच जाणियो परवान ही रब नूं उह है कि उह इस जगत उत्ते आया। दूजा ते आया जां ना आया परवान ही नहीं है। प्रवान उ इतने आया होया जिहड़ा नित ते हुंदा नित सिमरन करता। बेशक भावें जिहड़े बंदे रब तो टुटे हुए भी होंदे वह भी कहिंदे आ कि जिहो जे असीं इस जगत उत्ते आए उहो जिहा ते कोई आया ही नहीं। कि वो इहो समझदे आ कि असीं जमिया संसार दे उत्ते होर थोड़ी कोई साडे वर्गा आ गया। साडे वर्गा कौन हो सकदा। पर सतगुरु कहिंदे आ कि जे तू जो मर्जी अपने आप च बन जा जे तू सिमरन नहीं किया तू ना आया दे बराबर है। परवान ही नहीं रब नूं आया होया कि तू ताइयों ते जन्म कटिया नहीं ना जाता। कटिया तो ता ही जाए जे कुछ किया हो जे आके कुछ किया ही नहीं तो फिर तो होर जन्मों का मुढ़ बन लिया अगे इस जन्म के किते कर्मों के अनुसार। लीक तो ता ही वजेगी ना जी असी इस जन्म के आके वो काम करांगे जिहड़े काम वास्ते असी आए हाँ करन वास्ते। जे किया ही नहीं तो यह भी बरकरार ना कटिया वर्गा कि अगे होर जन्मों का गेड़ जुड़ गया नाल जिहड़े हुण असी कर्म किए परमात्मा सिमरन तो बगैर जिहड़े आरंभ में सतगुरु पातशाह ने कृपा की कि जतन माया कै काम ना आए वो किसी काम नहीं आते। सतगुरु कहिंदे आ कि गोबिंद गाई नित त्याई परवान सोई आया। उही इस जगत उत्ते आया होया परवान है। जप ताप संयम हर हर निरंजन गोबिंद गोबिंद धन संघ चल है। कहिंदे ने कि जिहड़ा इस तरीके दे नाल जप करदा आ ताप भाव तप करता है अपने तन नूं तपाउंदा है भगती दे विच संजम जिहड़े संजम रखने वास्ते गुरु साहिब कहिंदे आ उस किस्म दे संजम रखदा। हर हर हरिया भरिया करन वाला परमात्मा निरंजन कालक तो रहित गोबिंद साडा सिरजक सानू पैदा करन वाला धन संघ चल है उहदा दित्ता होया नाम दा धन साडे संघ चल है साडे नाल जांदा। किड्डी वड्डी बख्शिश सतगुरु ने कीती होई है। कहिंदे ने कि गुरु की गल मन के तां चल जिहड़ा तेरा कीता होया जप है तन नूं तपा के कीता होया तप है। जप ताप संजम हर हर निरंजन गोबिंद धन संघ चल है। कहिंदे ने कि गोबिंद दा दित्ता होया स्वामी दा निरंजन दा दित्ता होया नाम दा धन तेरे संग चलेगा दरगाह तक तेरी उरास पूंजी होगी। जप ताप संजम हर निरंजन गोबिंद धन संग चल बिनवंत नानक कर दया दीजै हर रतन बांधो पल। कहिंदे ने नानक जी बेनती करते ने क्योंकि आरंभ में ही यह बेनती की सी कि इस शब्द के बेनती नुमा प्रेरणा सतगुरु सानू देंदे आ जिदे जिदा कोई सानू बेनती करके समझाना चाहे। बिनवंत नानक भाव नानक जी बिने करते हैं बिनवंत नानक कर दया दीजै ये दात दे सानू साडे ते दया कर तरस कर हर रतन बांधो पल।
मैं हरी परमात्मा का नाम रतन अपने पले बन लवा, मेरे पले तुहाडे नाम का धन रतना के रूप में बच जाए, बहुत अमीर होके बड़ा धन लैके तुहाडे चरणों में पहुँचा, तुहाडी दरगाह में पहुँचा। सो अगे बख्शिश कर देने अखीरले ते चौथे पदे विच बंदे विच सतगुरु कृपा करते हैं, मंगल चार चोज आनंदा। मंगल चार तो भाव होंदा आ खुशी दे गीत गाया, जिदा आपां ब्याह शादियां ते खुशी दे मौकियां ते गाउंदे आ। चोज तो भाव है खुशी दे कौतक आनंदा। हुण पहले तीन पदियां दी विचार उहदे अनुसार जिन्हें परमात्मा दे गुणां नूं गाउणा सिख लिया, गाना शुरू कर दिता, जो उन्हां दी मुड़के अवस्था बनती है, जो कुछ उन्होंने प्राप्त होंदा आ उहदा जिक्र इस चौथे बंद में सतगुरु पातशाह कर रहे। गुरदेव कृपा करते हैं कि उहदे हिरदे दे विच आत्मक आनंद ते खुशियां पैदा हो जांदियां। किहदे हिरदे दे विच? जिन्हें अपरोतक विचार नूं मन के जीवन जीविया। मंगल चार चोज आनंदा, एक तो अंदर खुशी के गीत गा चलने शुरू हो गए, मन खुश हो गया, प्रसन्न हो गया। चोज आनंदा, खुशी के कौतक हो रहे हैं अंदर, मन का वातावरण ऐसा शुद्ध हो गया कि हुण ये कदे परेशान नहीं हुंदा। उन्हां दा जिन्हां ने आनंदा आनंद प्राप्त कर लिया परमात्मा की बाणी का। मंगल चार चोज आनंदा, कर कृपा मिले परमानंदा। परमानंदा तो भाव है परम आनंद के मालक परमात्मा। किवें उन्हां दे मन का माहौल इदां दा बनिया? क्योंकि कर कृपा, कृपा करके मिले परमानंदा, उन्हां नूं परम आनंद के मालक परमात्मा मिल पाए, इस करके उन्होंने अंदर की होया मंगल चार चोज आनंदा, खुशी के गीत गाए जाने शुरू हो गए, खुशी के कौतक हो रहे ने नित, आनंद ही आनंद अंदर जिहड़ा वह भर गया। मंगल चार चोज आनंदा, कर कृपा मिले परमानंदा, प्रभ मिले स्वामी सुख है गामी। परमात्मा मिल पाए स्वामी मालक, केड़े स्वामी? सुख है गामी। सुख है गामी तो पावे सुख अपड़ाण वाले, सानू सुख पहुँचाउण वाले। जिवें असी उहदे नाल मिल के बहुत खुशी महसूस करते हैं, जिहड़ा सुख का सुनेहा लेके आवे, इसी तरह परमात्मा सानू सुख है गामी, सुख अपड़ाउण वाले ने, सुख भेजन वाले ने। जिस दिन उहदे आनंद की प्राप्ति होंदी है, उस दिन भी बड़ी खुशी बड़ी प्रसन्नता होंदी है। सतगुरु बख्शिश करते ने, प्रभ मिले स्वामी सुख है गामी, इश मन की पुनिया। किंद ने किजनू मिल पिया? उहदियां मन दियां सारियां इच्छावां पूरियां हो गईयां, कोई इच्छा अधूरी ना रह गई, सारे काज सुहेलड़े हो गए। जदों जन्म ही सफला हो गया तो फिर भाई पिछे की रह गया? सो इन्हां नूं प्राप्त होया, प्रभ मिले स्वामी सुख है गामी। जिन्हां नूं परमात्मा मिल पाए, किहड़े परमात्मा? सुख अपड़ाण वाले परमात्मा, जिन्हां दा भेजिया होया सुख ही सानूं प्राप्त हुंदा आ, अपड़ाया होया सुख ही साढ़े तक अपड़दा। ऐसा सुख है गामी मिल पिया, जदों उह मिलिया इश मन की पुनिया, ता जिन्हों वो मिलिया उहदियां सारियां इच्छावां मन दियां पूरियां हो गईयां। बजी बधाई सहजे समाई, उहदे अंदर वधाइयां वजन लग पईयां। जिवें हर खुशी प्राप्त होण दे मौके कोई किसी नूं वधाई दिंदा, जे कोई ना देवे तां जिन्हों खुशी मिली उह गुस्सा भी करदा कि मैनूं वधाई नहीं दित्ती। इसी तरह परमात्मा के प्यारियां के अंदर भी वधाई वजदी है, उन्हें वधाइयां मिलदियां ने। बजी वधाई, वधाइयां वजनियां शुरू हो गई। सहजे समाई, क्योंकि उन्हां दी जिहड़ी सुरती बिरती है सहज में समा गई, वो टिक गए, उन्होंने अंदरों भटकना समाप्त हो गई। बजी वधाई सहजे समाई,
बहुड़ दुख न रुनिया। रुनिया तो भाव है दुख विच फिर प्रवेश होना, दुख का मिलना। उन्होंने फिर दोबारा मुड़ के दुख नहीं मिलता, दुख नहीं आता, हमेशा सुख ही सुख उन्होंने अंदर चलता रहता है। आत्मक सुख, अंदर का सुख। बजी बधाई सहजे समाई, बहुड़ दुख ना रुनिया। ले कंठ लाए सुख दिखाए। परमात्मा फिर उन्होंने लैके ना कंठ ना ला लेता है। ले भाव जिदा को बांह तो फट के गलवक्कड़ी विच लै लवे, अपने कलावे विच लै लवे। रब इदा अपने कंठ दे नाल अपने प्यारा नूं ला लैंदा आ, इन्ना मिलाप दा आनंद दिंदा आ। ले कंठ लाए सुख दिखाए, ते उन्हां नूं फिर सुख दिखा दिंदा है, सुख दे दर्शन करा दिंदा, जिहड़ा असल सुख है। अक्सर इस गल का जिक्र किया जाता, जिन्हों असी सुख समझी बैठे हो, सुख नहीं है। सुख तो वह है जिहड़ा परमात्मा दिंदा आ, जिहड़ा आत्मक सुख हुंदा, जिहदे नाल साडा मन सुखी हो जाता है। जे मन ही सुखी नहीं तो फिर तन के सुख भी सानू साडे मन नू सुखी नहीं कर पाउंदे। सतगुरु बख्शिश करदे ने, ले कंठ लाए सुख दिखाए। बेकार बिन से मंदा, कहिंदे ने कि मंदे बेकार जिहड़े आ वह बिनस जाते हैं। जदों सुख दिखा दिता तो जिहड़ी चीज़ दुख पैदा करन वाली सी बेकार वगैरह, वह मंदे बेकार भी फिर बिनस जाते हैं। भाव असी उन्होंने छड़ दिंदे हां कि जिहड़े कारण सानू दुख आउंदा वह काम ही क्यों करना, वह विकार क्यों कमाने, जिन्हां दे नाल सानू दुख दिसदे आ फिर वो काम क्यों ना करिए जिहड़े काम कीते सानू सुख दिखा दिंदा है रब परमात्मा। जदों सुख कितें भी मिलता है ना, मान लो शरीरक तौर पर भी मिलता है, तो आप शुक्र करते हैं, शुक्र है मालका तो सुख दे देना दिखाए। तो जिन्हों आत्मक सुख दिखा दे रब परमात्मा, वो किन्ना प्रसन्न हुंदा होगा, किन्नी उहदी आनंद की अवस्था बनती होगी, तो किन्ना कु शुकराने विच हुंदा होगा। तो फिर वो मंदे विकार अपने अंदर क्यों रखेगा, मंद विचारा मंदे विकार, मंद भावना तो आपे बिनस जाती है जदों गुरु सुख दिखा दिंदा। बख्शिश करदे ने, ले कंठ लाए सुख दिखाए। बेकार बिन से मंदा, बिनवंत नानक मिले स्वामी, पुरख परमानंदा। नानक जी फिर बेनती नुमा उपदेश करते ने, नानक जी बेनती करते ने, मिले स्वामी, सानू भी वो स्वामी मिल पवे। किहड़ा स्वामी? पुरख। पुरख तो भाव है कि जिहड़ा सारिआं तों वड्डा आ ते सारिआं दा खसम है। परमानंदा, जिहड़ा परम आनंद दा मालक है, सब तो वड्डे आनंद जिहदे कोल ने। नानक जी बेनती करते हैं कि ऐसा पुरख, स्वामी पुरख, मालक, खसम सारे तो वड्डा, परम आनंद का मालक सानू मिल जाए। ये बेनती है नानक जी, पंजवें गुरु अर्जन देव महाराज ये बिने कर रहे साढ़े जीवों के वलों कि सानू ऐसा परमात्मा मिल जाए। सो सतगुरु पातशाह रहम करन, इस दे नाल ही जो संत बाणी के पावन शब्द बख्शिश होए उन्हां दी भी संपूर्णता है। कल नूं सतगुरु की बख्शिश दे नाल कानड़े की वार महला चौथा, मूसे की वार की धुनी, ये वारा किसी ना किसी धुनी उत्ते चाढ़ियां हुई ने। सो इस वास्ते इहदा अर्थ भाव की है, मूसा कौन सी, क्यों इहदी वार लिखी गई है, कल दी विचार दे आरंभ विच सरवण करन दा यतन करांगे। सो सतगुरु पातशाह रहमत करन, आओ गुरु सवा दिओ अज की इस विचार दियां अखीरलियां पंक्तियां पढ़ के फिर समाप्ति करिए। गुरदेव बख्शिश करते ने, ले कंठ लाए सुख दिखाए, बेकार बिन से मंदा, बिनवंत नानक मिले स्वामी, पुरख परमानंदा। सतगुरु पातशाह रहमत करन, विचारां करदे आं इक नहीं अनेक तरह दियां भुल्लां हो गईआं होणगीआं, गुरु ते गुरु की संगत बख्शन जो वजी बख्श लैणा। आई हुई संगत दा कदम कदम सतगुरु पातशाह लेखे विच लाउण,
अपने दरो घरों गुरसिखी नामदान की दात बख्शिश कर जी बाणी बाणी के नाल प्यार बनया रवे ता ही साडे लोग सुखीए पर लोग सहल हो सकते सो गुरु सहारियो। कल भाई साहब जी ने भी आप जी के नाल विचार सांझे किए बंदी छोड़ दिवस के प्रथाए दिवाली दे प्रथाए सो नाल ही क्योंकि 1 नवंबर सिख कतलेआम 1984 का 40वां वरा भी शुरू हो गया 40 साल हो गए अज तो 40 साल पहला 1 नवंबर तो क्योंकि 31 अक्टूबर को इंदिरा गांधी मरती है 1 नवंबर तो पूरे देश में सिखां दा समूहक कतलेआम समूहक बलात्कार उन्हां दे कारोबार साड़े जांदे आ हर पक्षों शरीरक मानसिक तौर दे उत्ते सट मार दी है। इन्हां दिनां दे विच पूरी पूरी उन्होंने कोशिश की है हजारां सिख जिंदा जला दिते गए बहुत बीबियां बेपत कीतियां गईयां बड़े कारोबार नष्ट कर दिते गए वह भी 1 नवंबर नूं ही है। सो दोवें ही गल्लां दा ख्याल रखना बंदी छोड़ दिवस मनाउणा है क्योंकि त्यौहार दिवस मनाउणे ये साडा गुरपुरब करने ये साडा मुढ़ला फर्ज है ते नाल दी नाल जो किसी वेले पंथक तौर दे उत्ते हुक्म हुंदा है पंथ वल्लों जिवें श्री अकाल तख्त साहिब वल्लों ये हुक्म आया है कि इस वार सचखंड श्री हरिमंदर साहब विखे आतिशबाजी नहीं की जाएगी ते ना ही लड़ियां वगैरह क्योंकि 1 नवंबर कतलेआम का दिन है दुखदाई कौम वास्ते दो धिर जंग हो खुशी का खुशी की गल होंगी है खेड़े की गल होंगी है दो योधे दो फौजा आमो सामने ने पर एक पासे घर बैठे हुए बिल्कुल अनभोल कोई उन्होंने गुनाह नहीं कसूर नहीं बिना किसी गल के उन्होंने घर चो कढ़ कढ़ के मारना गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी को अगा लाउणिया गुरुद्वारे साहब साड़ देने ये अति दुखदाई है ये घल्लूघारे का रूप है। सो जो हुक्म श्री अकाल तख्त साहब वालों है उसका भी ख्याल रखना वैसे मननी तो किसी बिरले ने होंदी है आतिशबाजी की भी मनाई है लड़ियाँ वगैरह की भी मनाई है दीवे जगाओ घ्यो दे जगा लो मोमबत्तियां जगा लो जे आप गुरु नूं प्यार करते छेवें पातशाह गुरु अर्जन साहब महाराज जी नूं तां इस तरीके नाल मना लो मनना जां ना मनना ये संगत दे उत्ते है जां जिन्हां ने काम करना उन्हां दे उत्ते है साडा काम है पंथ दा हुक्म पिंडां दे गुरु घरां दे स्पीकरां दे राहीं संगत तक पहुँचाउणा क्योंकि हर एक इंटरनेट नहीं चलाउंदा हर एक तक खबरां नहीं पहुँचदियां पर गुरु घर दी आवाज़ जिहड़ी है तमाम पूरे पिंड दे विच जांदी है इस करके अनाउंसर जां प्रचारक होण दे कारण साडा फर्ज बनता है कि पंथक संदेश संगतां तक पहुँचाया जाए मन लाँगे तो पंथ का हुक्म ना मनांगे तो आप उदरी सो ये तुहाडी मर्जी है सतगुरु पातशाह रहमत करन वैसे मनना जरूरी है। सो कल दे रोज बंदी छोड़ दिवस के संबंध में भी विचार करन दा यतन करांगे फिर अगले क्योंकि 3 नवंबर तक ये कहर वापरिया अलानिया सरकार ने 36 घंटे दे के आख्या सी कि तुहानू 36 घंटे दिते जांदे जिन्ने सिख मारे जांदे मार दो कोई कतल नहीं रजिस्टर्ड होगा 40 साल हो गए वजीरियां भी भोग गए अगले कई उम्र भोग के मर मुर भी गए जिहड़े दोषी सन जिहड़े मौके ते सिंघां ने सजावां दे दित्तियां उही बस इंसाफ होया वरना इंसाफ कोई नहीं ना ही मिलना जिहड़ा कातल है वह कदा इंसाफ देवेगा कातल को कदी इंसाफ दी जलाद कोलों कातल कोलों इंसाफ की उम्मीद रखनी ये भी निर्मूल है। फिर भी क्योंकि इस देश बदले 90% के लागे बन्ने सिर दिते ने इस करके साडा हक बनता है कि असीं आखीए कि सानूं इंसाफ दिओ वो लोग हाकम बन के बह गए जिन्हां दी कुरबानी बिल्कुल ही नाम मात्र है तो जिन्हां दीआं वड्डीआं कुरबानियां वो अज भी जुल्म सहार रहे आ। सो सतगुरु पातशाह रहमत करन ये बेनतियां भी प्रवान करनियां सतगुरु पातशाह बख्शिश कर।